आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही कूल और स्टनिंग लुकिंग मशीन। जैसे कि आप देख ही सकते हो कि ये दिखने में कितनी खूबसूरत मशीन है। तो ये बिल्ड हमने बनाया है हमारे क्लाइंट के लिए और हमने मैनेज किया है इसे बनाना 4 लाख के अंडर बजट में। तो ये सिर्फ सीपीयू की कॉस्टिंग है, इसमें मॉनिटर और अदर एसेसरीज इंक्लूडेड नहीं है। जो हम अगर इंक्लूड करते हैं तो टॉप एंड मॉनिटर और कुछ एसेसरीज इंक्लूड भी करते हैं तो लगभग 4.5 लाख तक के ये बिल्ड चले जाएगा। तो दोस्तों मेरा नाम है निनाद और आप देख रहे हो मेरा चैनल गेट निनाद। तो इस वीडियो को दोस्तों पूरा एंड तक के जरूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम बताएंगे कि हमने ये बिल्ड कैसे किया है और एक कुछ स्टनिंग फुटेजेस भी आपको इस वीडियो में हम जरूर दिखाएंगे। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो इस ओपन लूप बिल्ड के बारे में। आपको अगर ये मशीन पसंद आई हो या हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना मत भूलिए और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे ही वीडियो आप तक के लाते रहे। अगर आपके दिमाग में कुछ सवाल हो या कुछ सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर हमें जरूर बताइए। हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो करना मत भूलिए @getnina।